नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त नंदन और आप देख रहे हैं CNDC बाय नंदन। दोस्तों, रेफ्रिजरेटर की 100% इंफॉर्मेशन की ये छठी वीडियो है। 5 वीडियो मैंने इससे पहले बना रखी है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो ऊपर दिया बटन के ऊपर क्लिक करें और सबसे पहले आप उन वीडियोस को देख लें। अगर आप उन वीडियोस को देखने के साथ इस वीडियो को देखेंगे तो आपको इस रेफ्रिजरेटर के बारे में काफी सारी जानकारियां मिलेंगी और इस रेफ्रिजरेटर की और भी आने वाली वीडियोस हैं। अगर आप उन वीडियोस को भी देखना चाहते हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल वाले ऑप्शन को भी एक्टिवेट कर ले ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों, बेसिकली आज की इस वीडियो में मैं आपको ओवरलोड प्रोटेक्टर के बारे में बताने वाला हूं कि ये रेफ्रिजरेटर के अंदर कैसे काम करती है और ये आपके रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर को किस तरीके से सेफ रखती है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहें, इस वीडियो को अंत तक देखें। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के अंत तक आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि जानते हैं कि किसी भी कंप्रेसर को चलाने के लिए जो नॉन इन्वर्टर कंप्रेसर होती है उसे चलाने के लिए हमें रिले और ओवरलोड की जरूरत होती है। जैसा कि आप यहाँ में देख सकते हैं कि हमारे पास कुछ रिले है और कुछ ओवरलोड है। जैसा कि ये देख सकते हैं, ये ओवरलोड है, ये रेफ्रिजरेटर के अंदर काम करती है। ये सारी ओवरलोड प्रोटेक्टर हैं, ये भी रेफ्रिजरेटर के भी अंदर काम करती है और आपके ये एयर कंडीशनर के अंदर भी लगती है। ये थोड़ी सी बड़ी होती है, डिफ्रीजर के अंदर भी ये चीज़ लगती है। ये ओवरलोड है। और जैसा कि ये देख सकते हैं, ये कुछ रिले है, ठीक है, ये रिले है। ये जैसा कि देख सकते हैं, वर्लफुल के अंदर ये लगती है। ये जैसा कि देख सकते हैं, सिंगल पोल की रिले है। ये आपकी 2 पोल की रिले है। जैसा कि देख सकते हैं, 2 पोल है इसके अंदर। जैसा ये देख सकते हैं, इसके अंदर 3 पोल है और जैसा कि ये देख सकते हैं, इसके अंदर 4 पोल है। ये सारी की सारी दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं, ये जो रिले आप देख रहे हैं, ये जहां पे आपकी रनिंग और स्टार्टिंग कैपेसिटर दोनों जिस रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर में लगती है वहां में इस टाइप की रिले लगती है। खासकर ये डीप फ्रीजर या फिर मिठाई वाले काउंटर के अंदर इस टाइप का इस्तेमाल किया जाता है। या फिर बड़े साइज की जो रेफ्रिजरेटर होती है, जो इसको कि आप बॉटल कूलर कहते हैं, पेप्सी वेप्सी वाली जो बड़ी वाली होती है, उसके अंदर ये रिले यूज होती है। जैसा कि ये देख सकते हैं, ये भी रिले है। ये एयर कंडीशनर के अंदर और बड़े कंप्रेसर के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये काफ़ी मस्त आइटम है। मैं आने वाले वीडियोस के अंदर इसके बारे में बताऊंगा। वैसे एयर कंडीशनर के अंदर इसे कैसे यूज़ करते हैं ये मैंने काफ़ी टाइम पहले एक वीडियोस के अंदर आपको दिखाई हुई है। आज हम बात करने वाले हैं ओवरलोड प्रोटेक्टर की। रिले के लिए हम स्पेशल वीडियो बनाएंगे, उसमें रिले के इंटरनल सिस्टम को बताएंगे। इस वीडियो में ओवरलोड, जैसा कि देख सकते हैं, यह ओवरलोड ये आपकी चली जाती है कंप्रेसर के अंदर। जैसा कि मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं, आपकी कंप्रेसर की जो लीड होती है इसके अंदर, जैसा कि देख सकते हैं, इसके अंदर ये है कॉमन, तो ये कुछ इस तरीके से इसके ऊपर लगती है, ठीक है। तो बेसिकली इसके अंदर क्या होता है और इसका काम क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको बताने की कोशिश करूं, जिससे इसके नाम से ही जाहिर है कि यह है ओवरलोड प्रोटेक्टर। यानी कि जब आपकी कंप्रेसर ओवरलोड होती है वैसे कंडीशन में अगर इसके अंदर लाइन डाल दी जाए, यानी कि आपकी कंप्रेसर चल रही है, रेफ्रिजरेशन साइकिल बिल्कुल अच्छी तरीके से चल रही है, तो उस टाइम क्या होता है कि आपकी डिस्चार्ज लाइन के ऊपर काफ़ी प्रेशर होता है। मैं आपको इसके अंदर दिखाने की कोशिश करूँ। इसकी जो डिस्चार्ज लाइन होती है आपके कंप्रेसर की, इसके ऊपर काफ़ी प्रेशर होता है। तो इस प्रेशर के अंदर, ये प्रेशर बिल्कुल कंप्लीट है आपके रेफ्रिजरेशन साइकिल के अंदर, और उस टाइम अगर लाइन कट जाती है और दोबारा से आती है, वैसे कंडीशन में कई बार क्या होती है कि आपकी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होती है, क्योंकि आपकी कंप्रेसर उस टाइम जाम हो जाती है। क्योंकि इसके ऊपर प्रेशर काफ़ी होता है और ये प्रेशर इस कंप्रेसर को चलने नहीं देता। वैसे कंडीशन में आपकी कंप्रेसर हाई एम्पेयर कंज्यूम करती है और अगर इस तरीके से आपके कंप्रेसर के अंदर हाई एम्पेयर के अंदर काफ़ी टाइम तक लाइन चली जाए, वैसे कंडीशन में क्या होती है कि आपकी कंप्रेसर जल जाती है। या फिर कभी अगर वोल्टेज काफ़ी हाई हो जाता है, वैसे कंडीशन में भी आपकी कंप्रेसर हाई एम्पेयर कंज्यूम करने लगती है। और दोस्तों, हाई एम्पेयर कंज्यूम करने की वजह से क्या होता है कि आपकी कंप्रेसर जलने की संभावना बनी रहती है। लेकिन अगर वहां में अगर ओवरलोड प्रोटेक्टर लगा होगा
अगर इसके निश्चित एम्पेयर से ज़्यादा एम्पेयर अगर आपकी कंप्रेसर ले रही होती है, वैसे कंडीशन में आपकी जो ये ओवरलोड है ये इसके लाइन को कट कर देती है। अब बची बात कि जैसा कि आप यहाँ में देख सकते हैं, हमने यहाँ में एक ओवरलोड प्रोटेक्टर को कुछ इस तरीके से काटा है कि आप इसके इंटरनल सिस्टम को काफ़ी अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। हालांकि इसे मैं समझाऊंगा, इसे समझना आपके लिए काफ़ी आसान हो जाए, इसके लिए मैंने यहाँ पे एक चीज़ और रखी है। जैसा कि ये देख सकते हैं, ये आपने देखा होगा आपकी जो हॉट फैन होती है, जो कि ठंडे के महीने में आप इस्तेमाल करते हैं, वहाँ में ये चीज़ यूज होती है। और ये है एक थर्मल ट्रिप। थर्मल ट्रिप का काम ये होता है कि जब इसकी पट्टी के ऊपर ज़्यादा हीट हो जाएगी, इसकी पट्टी ज़्यादा हीट होगी, तो वैसे कंडीशन में जैसा कि देख सकते हैं यहाँ में इसका पॉइंट है, एक पॉइंट ये है जो कि इसकी बॉडी के साथ है और दूसरी पॉइंट ये है। तो यहाँ में इसकी पॉइंट कट ऑफ होती है। मैं आपको इसकी पॉइंट को कट ऑफ करके दिखाने की कोशिश करूँ। मैं यहाँ पे हीट प्रोड्यूस करूँगा और ये थर्मल ट्रिप कट हो जाएगी। जैसा कि देख सकते हैं ये कट हो गई। कुछ टाइम के बाद ये दोबारा से अपने सही पोजीशन पे आ जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। जैसा कि आपने देखा कि मैंने जब इसके ऊपर हीट दी तो ये कट हो गया और कुछ टाइम बाद ये जब इसकी पट्टी जब ठंडी हो गई तो ये दोबारा से ऑन के पोजीशन में चली गई। मैं इससे थोड़ी सी यहाँ पे थोड़ा लाइट का इशू हो रहा है, मैं थोड़ा आपको यहाँ में दिखाने की कोशिश करूँ। मैं इसके नीचे हीट दे रहा हूँ, जैसा कि देख सकते हैं ये कट हो गई और कुछ टाइम बाद ये फिर से अपने जगह के ऊपर आ जाएगी। आप इसे थोड़ा गौर से देखें, मैं आपको दिखाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। जैसा कि देख सकते हैं इसका यही काम होता है कि जब इसकी ये पट्टी गर्म हो जाए तो ये लाइन को कट ऑफ कर दे। ठीक है, ये एक तरह का थर्मल ट्रिप है। ठीक है, इसे थर्मोस्टेट भी कहते हैं। तो कुछ यही कॉन्सेप्ट है इस ओवरलोड प्रोटेक्टर। दोस्तों, इस ओवरलोड प्रोटेक्टर और इस थर्मल ट्रिप की थर्मोस्टेट के अंदर क्या चीज़ है, ये मैं आपको थोड़ी अच्छी तरीके से समझाने के लिए मैं यहाँ पे बोर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ। और जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे मैं एक स्विच बना रहा हूँ। जैसा कि देख सकते हैं ये है एक स्विच, जिसके साथ कि ये एक ऐसी मेटल के साथ यहाँ पे कुछ इस तरीके से है कि जब मैं इसके ऊपर हीट डालता हूँ तो ये दोनों पॉइंट आपस में कट ऑफ हो जाती है। ठीक है, इसका इस स्विच का एक पॉइंट ये हुआ और एक पॉइंट हमारा ये हुआ। अब हम अगर इसके ऊपर यहाँ में कुछ एलिमेंट लगा दें, एलिमेंट वही होता है जो कि आपके हीटर या फिर आयरन के अंदर होता है। तो अगर मैं यहाँ में एक लाइन में यहाँ पे डालूं और एक लाइन में यहाँ पे डालूं, जब आपके सर्किट के ऊपर लोड ज़्यादा होगा तो इसके अंदर हीट प्रोड्यूस ज़्यादा होगी। ठीक है, और इस हीट के कारण क्या होगा, तो ये स्विच कट ऑफ के पोजीशन में चली जाएगी। अभी ये ये अभी ऑन के पोजीशन में है, आपकी ये ऑन के पोजीशन में है। जैसा कि देख सकते हैं ये अभी ऑन के पोजीशन में है। और जैसा कि यहाँ में आप देख सकते हैं यहाँ में है वही एलिमेंट लगा हुआ जिसके बारे में कि हम आपको बता रहे हैं। इस एलिमेंट के सीरीज में, इस स्विच के सीरीज में ये हमारा एलिमेंट लगा हुआ है, ये हमारा स्विच हुआ। और यहाँ में जैसा कि देख सकते हैं इसके सीरीज में हमने इस एलिमेंट को लगा दिया। तो क्या हुआ कि जब हमारी हाई एम्पेयर जिस किसी भी डिवाइस के अंदर, कंप्रेसर के अंदर या फिर कहीं भी अगर हम ओवरलोड प्रोटेक्टर को लगाते हैं तो इसकी जो कैपेसिटी है आपके ओवरलोड प्रोटेक्टर की, उस ओवरलोड प्रोटेक्टर की एम्पेयर जिस हिसाब से वो एम्पेयर आपकी कंज्यूम करने वाली है, उससे ज़्यादा एम्पेयर अगर इसके ऊपर लोड डाली जाए तो इस एलिमेंट के अंदर हीट प्रोड्यूस होगी, ये गर्म होगा। और गर्म होने के कारण क्या होगा, वही होगा जो कि मैंने इस स्विच के साथ अभी अभी आपको करके दिखाई है। तो चलिए इस ओवरलोड प्रोटेक्टर को हम अपने कंप्रेसर के ऊपर ट्राई करके देखते हैं। दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं कि ये कंप्रेसर अभी ये ओवरलोड और इस रिले के साथ है कनेक्टेड। चलिए हम इसमें पावर की सप्लाई करते हैं और देखते हैं क्या होता है। जैसा कि देख सकते हैं कि हमारी कंप्रेसर ठीक ठाक से चल रही है। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ में ये बहुत अच्छी तरीके से हमारी चल रही है।
ठीक है, चलिए हम इसे बंद करते हैं और हम यहाँ में इस ओवरलोड प्रोटेक्टर को लगाते हैं। जैसा कि देख सकते हैं इस ओवरलोड प्रोटेक्टर को हमने यहाँ में काटा हुआ है। चलिए हम इसे लगाकर इसके अंदर आपको दिखाते हैं। दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं हमने अभी इसमें ये कटा हुआ ओवरलोड प्रोटेक्टर लगाया है। ये ओवरलोड प्रोटेक्टर बिल्कुल सही है। मैंने इसे इस हिसाब से काटा है कि ये ख़राब हुए बिना इसकी चीज़ें आप अच्छी तरीके से देख पाएँ। चलिए हम इसमें पावर की सप्लाई करते हैं और इस कंप्रेसर को ऑन करते हैं। जैसा कि देख सकते हैं कंप्रेसर हमारी चल रही है और एलिमेंट के अंदर आपको कोई भी प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा है। वो क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि ये कंप्रेसर ठीक है, वोल्टेज भी बिल्कुल फर्स्ट क्लास है और इस रेफ्रिजरेशन इसके आगे कोई भी रेफ्रिजरेशन सिस्टम अभी कनेक्टेड नहीं है और ये बिल्कुल फ्री है, अभी जैम नहीं है। जब इसके ऊपर प्रेशर ज़्यादा होता है किसी कंप्रेसर के ऊपर तो वो अगर तुरंत से लाइन कट के तुरंत से दोबारा से आ जाए तो वो उस टाइम जैम होती है। और दोस्तों इसी कंडीशन से बचने के लिए आपके रेफ्रिजरेशन सिस्टम की जो भी स्टेबलाइज़र होती है उसके अंदर टाइम डिले लगा होता है कि लाइन अगर कट के तुरंत दोबारा से आ जाए तो जो आपकी कंप्रेसर होती है वो प्रेशर के अंदर होती है, उसकी कंप्रेसर जैम होती है। दोबारा से अगर तुरंत की तुरंत उसके अंदर लाइन जाएगी तो आपकी कंप्रेसर का ये ओवरलोड प्रोटेक्टर को थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना होगा। अगर आपने टाइम डिले वाला लगाया है तो आपको ओवरलोड प्रोटेक्टर को ज़्यादा मेहनत करने ऐसी ज़रूरत नहीं होती है, इसका कोई यूज़ नहीं होता, बस ये एक सेफ्टी मेजर्स के लिए इसके अंदर लगा होता है। अभी ये कंप्रेसर फर्स्ट क्लास चल रही है, आपको यहाँ पे ओवरलोड प्रोटेक्टर के ऊपर कुछ भी प्रभाव देखने को नहीं मिल रही है। तो अब मैं इसे यहाँ में इसे मैं अभी आपको ओवरलोड के अंदर चेक नहीं करवा सकता क्योंकि इसके अंदर कोई रेफ्रिजरेशन सिस्टम अभी पूरी की पूरी कनेक्टेड नहीं है। तो इसे मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे हमने एक ख़राब कंप्रेसर रखा है। तो चलिए इसके अंदर हम इन चीज़ों को लगाते हैं और फिर देखते हैं कि आपकी ये जो ओवरलोड प्रोटेक्टर है वो किस तरीके से प्रोटेक्ट करती है। सकते हैं इस सिस्टम के अंदर हमने इस ओवरलोड प्रोटेक्टर को लगाया जो कि कटी हुई है और ये जो कंप्रेसर है ये ख़राब है। और बेसिकली जब ये जैम होती है, जब ये रेफ्रिजरेशन साइकिल के अंदर होता है और लाइन जब कट के तुरंत आती है तो भी कुछ इसी तरीके से ये अभी वर्क करेगी हमारी ओवरलोड प्रोटेक्टर, जिस तरीके से कि उस टाइम ये करती है। चलिए हम इसमें लाइन ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं। दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं कि हमारी ओवरलोड प्रोटेक्टर ये चूँकि ज़्यादा लोड हमारी ले रही थी, ये हाई एम्पेयर कंज्यूम कर रही थी, उस हिसाब से जब हमारी इस ओवरलोड प्रोटेक्टर के ऊपर ये जो कॉइल है इसके ऊपर ज़्यादा एम्पेयर बनने की वजह से इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस हुई। जैसा कि आपने देखा यहाँ पे काफ़ी लाइटिंग ऐसी हुई और इसने इस स्विच को ट्रिप कर दिया। देखिए कुछ टाइम बाद ये दोबारा से वही होगा कि जब हमारी जो ये थर्मोस्टेट वो ठंडी होगी इसकी ओवरलोड प्रोटेक्टर की, तो ये दोबारा से फिर से ऑन होगी और फिर से ये हाई एम्पेयर कंज्यूम करेगी तो उसकी जो एलिमेंट है वो काफ़ी हीट प्रोड्यूस करेगी और हमारा जो ये ओवरलोड प्रोटेक्टर का जो ये थर्मल ट्रिप है ये बंद हो जाएगा। ठीक है, तो थोड़ा सा टाइम इसके अंदर लगता है, जब वो ठंडी हो जाएगी तो दोबारा से फिर से वो ऑन होगी। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इस वीडियो को पॉज नहीं कर रहा हूँ, आपको एक टाइम का लिमिटेशन पता चल जाएगा, आपको एक टाइम का अंदाज़ा मिल जाएगा। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि इस रूम में एयर कंडीशनर लगी हुई है तो इस वजह से ये थोड़ी जल्दी में स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप नॉर्मल क्लाइमेट के अंदर 30, 32, 35 डिग्री सी के अंदर अगर आप इसे काम में ले रहे हैं तो वैसे कंडीशन में इससे जैसा कि देख सकते हैं दोबारा से स्टार्ट हुई और ये ट्रिप हो गई। तो ये इसी तरीके से करती रहेगी, जबकि हमारी अगर कंप्रेसर ख़राब हुई तो कभी अगर लो वोल्टेज के अंदर कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हुई, वैसे कंडीशन में यही ओवरलोड प्रोटेक्टर हमारे कंप्लीट चीज़ों को प्रोटेक्ट करती है। और कंप्रेसर जिस टाइम जैम होती है,
आपके रेफ्रिजरेशन के प्रेशर की वजह से उस टाइम भी आपके कंप्रेसर को ये बचाने का काम करती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस ओवरलोड प्रोटेक्टर के बारे में अच्छी तरीके से जान गए कि किस तरीके से वर्क करती है। दोस्तों मैं आने वाले वीडियोस के अंदर ये भी बताऊंगा कि आपकी किस टाइप की कंप्रेसर है और उसमें किस कैपेसिटी का ओवरलोड प्रोटेक्टर लगाना चाहिए। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी बनाई वीडियो आपको पसंद आई और इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला। दोस्तों हमारी वीडियो अगर आपको आती है पसंद तो प्लीज़ लाइक करें और आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब करें एसीएनडीसी बाई नंदन चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।